हाँ जी, तो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू दिस येट न्यू अनदर वीडियो। माय नेम इज़ महन एंड यू वाचिंग आस्क सुथार। बेसिकली आई एम अ फोटोग्राफर एंड डिजिटल क्रिएटर। सो बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है मुझे यूट्यूब वीडियोस शूट किए हुए, और आज सोचा क्यों ना एक न्यू टॉपिक पे एक न्यू वीडियो बनाया जाए। सो ये मेरा हाउस है जो कि बिहाइंड में आप देख सकते हो। मैंने फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ ट्राई किया है। काफ़ी दिनों से मैं कुछ नया एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ अपने इक्विपमेंट के साथ। अभी तक मैं कैनन यूज़र हूँ, इससे पहले मैंने निकॉन यूज़ किया है। इस महीने में मैंने बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ें परचेज़ कर ली है, और आई थिंक अभी तक वो जो प्रोडक्ट परचेज़ करने का जो सीन है वो अभी तक रुका नहीं है। सो मैंने सोचा क्यों ना एक और चीज़ परचेज़ कर ही लेते हैं। सो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं अजंता फोटो गुड्स। एज यू कैन सी मेरे पीछे आप देख सकते हो। सो गाइस देख सकते हो आपकी शॉप के अंदर मैं पहुंच चुका हूं। ये है अपने विकी भैया। हेलो। नमस्ते। सो ये है विकी भैया। अभी यहाँ से हम परचेज़ करने वाले हैं न्यू कैमरा। सो फाइनली अपना सोनी A7 III हम परचेज़ कर रहे हैं। सो अभी हम इसको सेटअप करेंगे और डॉक्यूमेंट वगैरह का काम करेंगे। हाँ जी, तो ये है अपना सोनी A7 III का बॉक्स एज यू कैन सी, और इसको मैंने एक बार अनबॉक्स कर लिया है और इसको मैंने काफ़ी टाइम से यूज़ भी किया है, लेकिन आपको दिखाने के हिसाब से मैं इसको वापस अनबॉक्स कर रहा हूँ। तो यहाँ से इसकी सील को ओपन बैक किया एंड इसको करते हैं ओपन। सो सबसे ऊपर अपने को मिलता है इसके कुछ डॉक्यूमेंटेशन जो कि आप देख सकते हो, वारंटी कार्ड। यहाँ पे आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं सोनी का जो मेमोरी कार्ड आया हुआ था, तो इसको मैंने यहाँ से निकाल लिया है। 64 GB का सोनी का मेमोरी कार्ड इसमें साथ में मिलता है आपको। अंदर की तरफ आपको मिलता है सोनी का अपना कैमरा जो कि है सोनी A7 III। एज यू कैन सी बहुत ही प्यारा लग रहा है कैमरा, एंड ग्रिप इसकी बताऊं तो बहुत ही बढ़िया है। आप देख सकते हो ग्रिप इसकी बहुत ही अच्छी लगती है मुझे, और यहाँ से इसके सारे फंक्शन बटन वगैरह सब कुछ यहाँ पे ऊपर की तरफ भी आप देख सकते हो। ये मोड डायल है, तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है देखने में। अब बाकी की चीज़ों को देखते हैं, इसको रखते हैं साइड में। इसको अपन ने परचेज़ किया था किट लेंस के साथ, तो एज यू कैन सी देख सकते हो आप, ये रहा अपना किट लेंस। सो ये है 28 to 70 किट लेंस एज यू कैन सी। सो ये है किट लेंस जो कि आता है 3.5 to 5.6 अपर्चर के साथ, और इसमें आपको मिलता है ऑप्टिकल स्टेडी शॉट, ताकि वीडियोस और फोटोज़ में आपको ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकता है। और इसका जो जूम रिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, और जो फोकस रिंग है वो भी बहुत ही अच्छी स्मूथनेस के साथ ये आता है। इसका फ़िल्टर वगैरह आप देख सकते हो, 55 mm का इसका फ़िल्टर साइज़ है। तो ये इसको रखते हैं साइड में। उसके बाद आते हैं दूसरी अदर एक्सेसरीज़ पे। तो इसमें आपको साथ में हुड भी मिलता है, तो ये सोनी का हुड है। उसके बाद इसमें आपको मिलता है सोनी की बैटरी है जो कि अभी लेटेस्ट सीरीज़ है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है एज़ कम्पेयर टू जो ओल्ड बैटरीज थी, उनसे ये कई गुना ज़्यादा अच्छा बैटरी परफॉर्म करती है। तो ये इसमें आपको साथ में मिलती है। वन टाइम चार्ज करने के बाद इसमें आपको 700 to 800 शॉट्स की कैपेसिटी मिलती है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बैटरी बैकअप ये आपको दे देता है। उसके बाद आपको एडेप्टर मिलता है जिससे आप डायरेक्ट कैमरे को चार्ज कर सकते हैं। ये इसकी केबल है, तो यहाँ से इसको अटैच करने के बाद इधर USB केबल है जो कि लगाने के बाद इसको आप चार्ज कर सकते हैं कैमरे को डायरेक्टली। तो यहाँ पे आपको सोनी A7 का जो स्ट्रैप है वो मिलता है, और इसको अपन निकालते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ आता है, मतलब जो कैनन के मैंने इतने टाइम से यूज़ किए हैं जो स्ट्रैप है उनसे बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कैनन से कंपेयर करें तो। बस फ़िलहाल इस बॉक्स में इतना ही, और इसको रखते हैं साइड में। सो गाइज़ ये है अपनी सोनी A7 III की बॉडी, और इसके साथ आता है किट लेंस। तो अभी इसको करते हैं इस पर अटैच। तो इसको किया हमने यहाँ पे अटैच। सो गाइज़ आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, हाथ में होल्ड करने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा, मतलब एक ग्रिप मिल रही है। और इसको लगाते हैं ये हुड।
तो ये हुड मैंने इस पर अटैच कर दिया और ये एक तरह से परफेक्ट पेयर बन चुका है और इसकी ग्रिप बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। जो कि मैं इतने टाइम से कैनन आरपी यूज़ कर रहा था, तो आरपी और इसमें जो मुझे ग्रिप है काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगी। तो यहाँ से आप देख सकते हो इसमें बहुत ही रबराइज्ड ग्रिप है और यहाँ पे ब्रांडिंग है सोनी A7 III की और ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे भी सोनी A7 III की ब्रांडिंग है एज यू कैन सी। और अब जल्दी से इसको करते हैं स्टार्ट। तो इसमें डालते हैं पहले ये बैटरी, तो बैटरी इंसर्ट करने के बाद इसको करते हैं ऑन। सो एज यू कैन सी कैमरा ऑन हो चुका है। सो एज यू कैन सी बहुत ही अच्छी इसकी जो फोकस स्पीड है, बहुत ही फास्ट है, एक्यूरेट एंड ये देखिए फोकस स्पीड काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इसमें। और ये जो शार्पनेस है वो भी आप देख सकते हो इस कैप की फ़ोटो की, बहुत ही ज़्यादा अच्छा शार्प इमेज ये प्रोवाइड करता है। चलिए इसको रखते हैं अब साइड में और कल मैं जाऊंगा इसको टेस्ट करने आउटडोर लोकेशन पे। तो कल आपसे मिलते हैं आउटडोर लोकेशन में, इसको कैसा क्या परफॉर्म करता है ये आपको दिखाते हैं वीडियो के आगे। सो गाइस फाइनली अपन अपने लोकेशन पे पहुंच चुके हैं और अभी कैमरा सेटअप करते हैं। सो जूम इन द बैग और एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है। अभी तक सोनी को यूज़ नहीं किया मैंने, दिस इज़ आवर ब्यूटी। और अभी सेटअप करते हैं इसको गिम्बल पे जल्दी से। और बेस्ट इज रेडी। फाइनली सोनी सेटअप हो चुका है और अभी इस पर हम शूट करने वाले हैं जल्दी से।